بسم الله الرحمن الرحيم ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمدٍ صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا وقال الله تبارك وتعالى في موضع اخر يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون وقال الله تبارك وتعالى يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال الله تبارك وتعالى يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويذل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء وقال النبي صلى الله عليه وسلم لولا أن تدافنوا لدعوت الله أن يصنعكم من عذاب القبر وقال عليه الصلاة والسلام ما رأيت منظرا قط إلا والقبر أفزع منه تمام قسم کی تعریف و توصیف کبریائی و بڑائی حمد و ثنا اس اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے جو تمام کائنات کا پروردگار ہے جو تمام کائنات کا خالق ہے رازق ہے مدبر ہے وہی وہ ذات ہے کہ جس کی اجازت کے بغیر ایک پتہ ہلنے کی کوشش نہیں کر سکتا اور وہی وہ ذات ہے جس کی اجازت کے بغیر کسی کو کچھ نہ مل سکتا ہے وہی وہ ذات ہے اگر چاہے تو ایک غلام کو بادشاہ بنا دے جیسا کہ اس نے حضرت یوسف علیہ السلام کے ساتھ کیا اور وہی وہ ذات ہے جو چاہے تو ایک عظیم سلطنت کے حکمران سے تخت شاہی چھین کر اسے در در کی ٹھوکریں کھانے پر مجبور کر دیں وہی اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے جس نے انسانوں کو پیدا کیا جنوں کو پیدا کیا اور پیدائش کا مقصد بتا دیا فرمایا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ کہ ہم نے انسانوں اور جنوں کو تو اس لیے پیدا کیا کہ وہ ہماری عبادت کرے خوش نصیب ہے وہ شخص جو اللہ پر ایمان لایا اس کے احکام پر عمل کیا اس کے نواہی سے اجتناب کیا اور اللہ کی بنائی ہوئی جنت کا مستحق بن گیا بدبخت ہے وہ شخص جس نے اللہ کا انکار کیا اللہ کے محرمات کا ارتکاب کیا اور اللہ کی بنائی ہوئی جہنم کا مستحق بن گیا بعد از درود و سلام ہو تمام انبیاء کرام پر بالخصوص آخری نبی امام الانبیاء شافی محشر ساقی کوثر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جن کی محبت اللہ کی محبت ہے جن کی اطاعت اللہ کی اطاعت ہے اور وہی وہ نبی ہیں جنہوں نے ہم تک
अपने दीन को इस्लाम को पहुंचाया है, और वही वो नबी है जो तमाम आलमीन के लिए रहमत बनाकर भेजा गया है, किसी ख़ास खित्ते के लिए या किसी ख़ास कौम के लिए नहीं, बल्कि तमाम लोगों के लिए, तमाम आलमीन के लिए रहमत और मुबशिर और नज़ीर बनाकर भेजा गया है। हाज़रीन जुमा, आज के इस खुतबे जुमा में जिस मौजू को मैंने इंतखाब किया है वो है क़ब्र आखिरत की पहली मंजिल, क़ब्र आखिरत की पहली मंजिल। और इस उन्वान और मौजू को इख्तियार करने का मकसद ये है कि ताकि हम गफलत से जाग जाए, ताकि हम उस दुनिया के हरीस और लालची ना बने जो कि आर्जी है, ताकि हम क़ब्र के बारे में सोचने लगे, क़ब्र की ज़िंदगी के बारे में, अज़ाब जहन्नम के बारे में और आखिरत की ज़िंदगी के बारे में सोच सकें। क्योंकि आज मैं और आप इस गफलत में डूबे हुए हैं जो कि दुनियावी चीज़ है या दुनिया की चीज़ है। दुनिया की चीज़ें, दुनिया की रंग और इसी तरह दुनिया की चमक दमक, ये तमाम चीज़ें आरजी हैं, एक दिन फना होने वाली हैं। अल्लाह तबारक व तआला का फरमान है, कुल्लु मन अलैहा फान वयबका वजहु रब्बिकल जलाल वल इकराम, कि दुनिया की हर चीज़ फना होने वाली है, दुनिया की हर चीज़ हलाक व बर्बाद होने वाली है, बाकी रहने वाली तो ज़ात बस अल्लाह की ज़ात है। अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात बाकी रहने वाली है, यही वो दुनिया है जिसके पीछे हम लगे हुए हैं, जबकि इसी दुनिया की हकीकत और इसी दुनिया की औकात अल्लाह की नज़र में ज़र्रा बराबर भी नहीं है। सूरह अनकबूत में अल्लाह तबारक व तआला का इरशाद है, वमा हाज़िहि अल-हयातु अद-दुनिया इल्ला लहु व लअब व इन अद-दार अल-आखिरत लहिय अल-हयवान, कि यकीनन ये दुनियावी ज़िंदगी महज खेलो तमाशा है और हकीकी ज़िंदगी तो आखिरत की ज़िंदगी है। लौ कानू यअलमून, काश के ये लोग जानते। मोहतरम दोस्तों, दुनिया की हकीकत ना तो अल्लाह के पास कुछ है और ना ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कुछ है। जैसा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, लौ कानतिद दुनिया तअदिलु इंदल्लाहि जनाहा बऊदा मा सक़ल्लाहु काफिरन मिन्हु शुरबतन, कि अगर दुनिया की हकीकत और हैसियत अल्लाह के नज़दीक मच्छर के पर के बराबर भी होती, मा सक़ल्लाहु काफिरन मिन्हु शुरबतन, तो अल्लाह ताला किसी काफिर को पानी का एक घूंट तक नसीब नहीं करता। और इसी तरह दूसरी रिवायत में आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह की कसम दुनिया अल्लाह की नज़र में ऐसे ही है जैसे कि कोई शख्स समंदर में अपनी उंगली डाले और फिर अपनी उंगली डालने के बाद देखे कि उस उंगली पर कितना पानी लगकर आया, तो गोया कि जो समंदर है वो आखिरत की ज़िंदगी है और उंगली डालने के बाद जो पानी वापस आया है वो दुनिया की ज़िंदगी है। तो इससे ये बात मालूम हुई कि दुनिया की कोई हकीकत और कोई औकात अल्लाह के पास नहीं है। यही वजह है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा इकराम को नसीहत फरमाया करते थे। अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुन फिद दुनिया कअन्नका गरीब, दुनिया में इस तरह रहो जैसे कि तुम अजनबी या मुसाफिर हो, औ आबिरु सबील, या राह चलते मुसाफिर हो। एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुजर एक मुर्दा बकरी के बच्चे के पास से हुआ, और वो बकरी का बच्चा ऐसा था जिसके कान बहुत छोटे छोटे थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम से फरमाया, क्या तुम में से कोई शख्स इस बात को पसंद कर सकता है कि वो इसे यानी मरे हुए बच्चे को एक दिरहम में खरीद ले? सहाबा कराम ने अर्ज़ किया, अल्लाह के नबी, हम इस बच्चे को तो किसी भी कीमत में लेना पसंद नहीं करेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फवल्लाही अद-दुनिया अहवनु अलल्लाह मिन हादा अलैकुम, अल्लाह की कसम दुनिया अल्लाह की नज़र में इस बकरी के मुर्दा बच्चे से भी ज़्यादा हकीर है, जलील ख़ार है जितना तुम्हारे नज़दीक ये मुर्दा बकरी का बच्चा है। और इसी तरह दुनिया की हकीकत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास भी कुछ नहीं थी। एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर चटाई पर लेटे हुए हैं, उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तशरीफ़ लाते हैं, देखते हैं
क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म पर चटाई के निशान आ गए? कहा, अल्लाह के रसूल, रूम और फारस के बादशाह तो ऐशो इशरत की ज़िंदगी गुजार रहे हैं और आप तो अल्लाह के रसूल हैं और आपका ये हाल है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ उमर, क्या तुम्हें ये बात पसंद नहीं कि उनके लिए दुनिया हो और हमारे लिए आखिरत हो? सुभान अल्लाह। तो गोया कि इन अहादीस से, इन आयतों से यही बात मालूम हुई कि अल्लाह के नज़दीक, रसूलुल्लाह के नज़दीक दुनिया की कोई हकीकत नहीं, दुनिया की कोई औकात नहीं। और जब हर चीज़ फना होने वाली है तो एक मुसलमान का यह अकीदा होना चाहिए और होता भी है कि हर शख्स को एक न एक दिन मरना है। और ये सिर्फ मुसलमान ही इस बात का इकरार नहीं करते बल्कि तमाम मज़ाहिब के मानने वालों का ये एतिकाद है, यकीन है, एतमाद है कि हर शख्स को मरना है। अल्लाह तबारक व तआला का फरमान है, आले इमरान की आयत है, अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर नफ्स को मौत का मज़ा चखना है, व इन्नमा तुवफ़ौना उजूरकुम यौमल क़ियामा, क़ियामत के दिन तुम्हें पूरा का पूरा बदला दिया जाएगा, फमन ज़ुहज़िहा अनिन नार व उदख़िलल जन्नत फ़क़द फ़ाज़, जो शख्स जहन्नम से बचा लिया गया, जन्नत में दाखिल कर लिया गया, फ़क़द फ़ाज़, वही शख्स कामयाब हो गया, व मल हयातुद दुनिया इल्ला मताउल ग़ुरूर, और दुनियावी ज़िंदगी तो महज धोखे का सौदा है, फरेब का सौदा है। तो गोया के दुनिया की हकीकत कुछ भी नहीं है और मौत एक अटल कानून है। और जब ये बात भी मालूम होगी कि मौत आने वाली है, मौत एक अटल कानून है, तो एक मुसलमान का यकीदा होना चाहिए कि मरने के बाद हमें मिट्टी नहीं होना है बल्कि मरने के बाद की असल ज़िंदगी है, मरने के बाद एक नई ज़िंदगी शुरू होने वाली है जिसे आलम बरज़ख कहा जाता है, जिसे आलम कब्र कहा जाता है, और वही हकीकी ज़िंदगी है और वही हमेशगी वाली और अबदी वाली ज़िंदगी है जिसे आखिरत कहा जाता है। और आखिरत की कई मंजिलें हैं जिनमें सबसे पहली मंजिल कब्र की मंजिल है। अल्लाह तबारक व तआला का फरमान है, सूरह इब्राहिम की आयत है, युसब्बितुल्लाहुल्लज़ीना आमनू बिल्कौलिस्साबित फिल हयातिद दुनिया व फिल आखिरा। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कि अल्लाह ताला अहले ईमान को हक बात के ज़रिए दुनिया में भी साबित कदम रखता है और आखिरत में भी साबित कदम रखता है। वयुज़िल्लुल्लाहु ज़ालिमीन, और अल्लाह ज़ालिमों को गुमराह कर देता है, वयफ़अलुल्लाहु मा यशा, और अल्लाह जो चाहता है करता है। इस आयत करीमा के बारे में तमाम मुफस्सिरीन का इत्तेफाक है कि यह आयत करीमा में जो अल्लाह ताला ने फरमाया कि अल्लाह ताला दुनिया में साबित कदम रखता है, तो इससे मुराद ये है कि अल्लाह ताला अहले ईमान को दुनिया में कलिमे तौहीद पर साबित कदम रखता है और अल्लाह ताला आखिरत में अहले ईमान को साबित कदम रखता है। तमाम मुफस्सिरीन का इत्तेफाक है कि आखिरत में साबित कदम रखने का मतलब यह है कि जो कब्र में सवालात होने वाले हैं, जो कब्र का फितना होगा, अल्लाह ताला अहले ईमान को कब्र में इस्तेकामत नसीब फरमाएगा और सही सही जवाब देने की तौफीक अता फरमाएगा। जब इंसान मर जाता है या जब उसकी मौत वाक़ हो जाती है तो सूरह इसराफ़ील उसकी ज़रूरत नहीं है या इसी तरह क़यामत के कायम होने की ज़रूरत नहीं है बल्कि इंसान की आँख बंद हुई उसकी जज़ा और उसकी सज़ा शुरू हो गई। जैसा कि अल्लाह तबारक व तआला ने फ़िरऔन और फ़िरऔनियों के बारे में इरशाद फरमाया, अन्नारु युअरदूना अलैहा गुदुवन व अशिया, कि ये फ़िरऔन और फ़िरऔनी सुबह व शाम आग पर पेश किए जा रहे हैं। क्योंकि इस चीज़ की वजाहत हदीस में भी आई है, मुस्लिम शरीफ की रिवायत है, इब्न उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रावी हदीस है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब कोई इंसान मर जाता है, जब कोई इंसान मरकर कब्र में चला जाता है तो उसे सुबह व शाम उसका ठिकाना बतलाया जाता है। अगर नेक है तो कहा जाता है ये जन्नत, हादा मक़ादुक, जन्नत तेरा ठिकाना है, और अगर बद है तो जहन्नम, कहा जाता है हादा मक़ादुक, कि ये तेरा ठिकाना है। तो अल्लाह ताला ने फ़िरऔन और फ़िरऔनियों के बारे में फरमाया कि ये फ़िरऔन और फ़िरऔनी सुबह व शाम आग पर पेश किए जा रहे हैं। وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ, और जिस दिन क़यामत कायम होगी, أَدْخِلُوا آلَ فِرْعَوْنَ أَشَدَّ الْعَذَابِ, के इन फ़िरऔनियों को उससे बढ़कर अजाब में दाखिल कर दो।
अजाब कब्र का सबूत है कुरान मजीद में। बाज मुनकिरीन हदीस जिनके पास इनकार हदीस के जरासीम पाए जाते हैं, जो कि अपनी अक्ल के घोड़े दौड़ाते हैं, वो कहते हैं कि कुरान में अजाब कब्र का जिक्र नहीं है। ये बात गलत है, जबकि कुरान मजीद में अजाब कब्र का भी जिक्र है और नईम कब्र यानी अल्लाह तबारक व तआला जो अहले ईमान को नेमत अता फरमाएगा उसका भी जिक्र है, जो मैंने इससे पहले आपके सामने सूरह इब्राहिम की आयत पेश की उसी में। कब्र एक ऐसी चीज़ है जो क़यामत के आने से पहले नतीजा बतला देती है कि कौन है वो शख्स जो जन्नत में जाने वाला है, कौन है वो शख्स जो जहन्नम का मुस्तहिक है, किसका बेड़ा पार होने वाला है और कौन बुरी तरीके से फंसने वाला है। यही वजह है, तिर्मिज़ी शरीफ की रिवायत है कि उस्मान इब्न अफ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में आता है, उस्मान इब्न अफ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब भी किसी कब्र के पास से गुजरते इस तरह रोते, ज़ारो क़तार रोते कि आपकी दाढ़ी मुबारक आंसुओं से तर हो जाया करती थी। सहाबा इकराम ने पूछा है उस्मान क्या वजह है, आपके सामने जहन्नम के तज़किरे होते हैं, जहन्नम के अज़ाब के तज़किरे होते हैं, जन्नत की नेमतों के तज़किरे होते हैं, आप उस पर इस कदर नहीं रोते जितना कि आप कब्र को देख कर रोते हैं। उस्मान इब्न अफ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, मैं इसलिए रोता हूँ क्योंकि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना कि कब्र आखिरत की मंजिलों में सबसे पहली मंजिल है। कब्र आखिरत की मंजिलों में सबसे पहली मंजिल है, अगर ये मंजिल आसानी से गुजर गई बाद वाली मंजिलें भी आसान होगी, लेकिन अगर कब्र की मंजिल मुश्किल हो गई, सख्त हो गई, तो बाद वाली मंजिलें उससे भी कहीं ज़्यादा सख्त और मुश्किल हो जाएगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा इकराम के सामने कब्र का तज़किरा फरमाया करते थे। सहाबी रसूल फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा बकी के कब्रस्तान में थे, एक जनाजा लाया गया, कब्र तैयार नहीं हुई थी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे हुए हैं, अचानक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़िबला रुख हो जाते हैं और आपके हाथ में एक छड़ी है और आप उस छड़ी से ज़मीन को कुरेदे जा रहे हैं। ऐसा लग रहा है कि गोया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुतफक्किर है, किसी चीज़ के बारे में सोच रहे हैं। तो क्या देखते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने इर्द गिर्द के सहाबा से फरमा रहे थे, या इख्वानी लिमिसली हाजा फाइदू, ऐ मेरे भाइयों इस जैसी कब्र के लिए तैयारी कर लो, इस कब्र के गड़े के लिए तैयारी कर लो, कब्र में आने से पहले कब्र की तैयारी कर लो। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों से आंसू जारी थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान पर यह था कि ऐ मेरे भाइयों कब्र की तैयारी कर लो। हजरत अस्मा बिन्त अबी बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती है कि एक मरतबा मस्जिद नबवी में मजलिस थी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फितने कब्र के बारे में जिक्र किया, अजाब कब्र का तज़किरा किया, ज़ज्जल मुस्लिमून ज़ज्जतन। हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती है कि सहाबे किराम चीखों पुकार करने लगे, इतना रोने लगे, इतनी आवाज़ों से रोने लगे कि मुझे वो कलिमा सुनाई नहीं दिए जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिर में कहे थे। मोहतरम दोस्तों, कब्र बहुत ही खौफनाक मंजर है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, रावी हदीस हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु है, सही उल जामे की रिवायत है, इमाम अल्बानी रहमहुल्लाह ने उसे हसन करार दिया है। क्या है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मा रअयतु मंदरन क़त्तु इल्ला वल क़ब्र अफ़ज़ऊ मिन्हु, मैंने कब्र से ज़्यादा खौफनाक कोई मंजर नहीं देखा, मैंने कब्र से ज़्यादा भयानक और ख़तरनाक कोई मंजर नहीं देखा। यानी तमाम खौफनाक चीज़ों में सबसे खौफनाक चीज़ अगर कोई है तो वो कब्र है। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रावी हदीस है, वो कहते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, लौला अल्ला तदाफनु लदअउतु अल्लाह अन युस्मिअकुम मिन अज़ाबिल क़ब्र, अगर मुझे इस बात का अंदेशा और डर ना होता कि तुम अपने मुर्दों को दफनाना छोड़ दोगे तो मैं अल्लाह से दुआ करता कि अल्लाह तुम्हें कब्र के अज़ाब को सुनाए, अल्लाह ताला तुम्हें कब्र की चीखों को सुनाए, लेकिन मैंने अल्लाह से दुआ नहीं की। तो गोया के अगर कोई शख्स कब्र के अज़ाब को सुन लेता, मुर्दे की चीखों और पुकार को सुन लेता, तो गोया के वो अपने घर वालों को दफनाना छोड़ देता,
इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर मुझे खौफ ना होता कि तुम अपने मुर्दों को दफनाना छोड़ दो तो मैं अल्लाह से दुआ करता कि अल्लाह तुम्हें कब्र का अजाब सुनाए, कब्र की चीखें सुनाए। कब्रस्तान इबरत का मकाम है, कब्र इबरत का मकाम है। इसीलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया है, अला फजूरुहा, खबरदार सुन रखो, कब्रों की जियारत किया करो, फइन्नहा तुज़क्किरु आखिरा, क्योंकि कब्रें ही ऐसी चीज है जो तुम्हें आखिरत की याद दिलाती है, कब्रें ही ऐसी चीज है जो तुम्हें मौत की याद दिलाती है, कब्रें ही ऐसी चीज है जो तुम्हें आखिरत की याद दिलाती है, मरने के बाद की जिंदगी की याद दिलाती है। कब्रस्तान जाया करो, कब्रस्तान जाया करो, तुम्हें तुम्हारे माल और दौलत की हैसियत और औकात मालूम होगी। कब्रस्तान जाया करो, तुम्हें तुम्हारे बंगलों की हैसियत और औकात मालूम होगी। कब्रस्तान जाया करो, तुम्हें तुम्हारे गाड़ियों की हैसियत और औकात मालूम होगी। कब्रस्तान जाया करो, तुम्हें तुम्हारे ओहदों और मनसबों की हैसियत मालूम होगी। कब्रस्तान जाया करो, तुम्हें तुम्हारे हुस्न व जमाल और खूबसूरती की हैसियत मालूम होगी, जिस पर तुम इतराते हो, नखरे करते हो। कब्रस्तान जाया करो, तुम्हें तुम्हारे जिस्मों की हैसियत और औकात मालूम होगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्र की हैबत और वहशत को खुद महसूस किया करते थे और सहाबे कराम से भी महसूस करवाया करते थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा साद इब्ने मुआज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की तदफीन से फारिग हुए। साद इब्ने मुआज़ कौन है? सहाबी रसूल, इंतकाल हो गया। साद इब्ने मुआज़ की तदफीन होने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तकबीर कहने लगे, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। सहाबा इकराम ने देखा क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तकबीर बुलंद कर रहे हैं, सहाबा इकराम भी अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर कहने लगे। फिर थोड़ी देर के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह का वर्द करने लगे। सहाबा इकराम भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे तस्बीह पढ़ने लगे, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह का वर्द करने लगे। फिर सहाबा इकराम ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, अल्लाह के नबी क्या मामला है? खिलाफ आदत आपने तदफीन के बाद अल्लाह अकबर तकबीर बुलंद की, फिर तस्बीह पढ़ने लगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, लक़द तदायक़ा अला हाज़र रजुल सालिह क़ब्रुहु हत्ता फ़र्रजहु अल्लाहु अन्हु, के इस साद इब्ने मुआज़ को जब हमने दफन किया तो कब्र अचानक उस पर जो है तंग हो गई, कब्र ने उसे अचानक दबोच लिया और मैंने अल्लाह की तस्बीह, अल्लाह की तकबीर शुरू की तो अल्लाह तबारक व तआला ने उसकी कब्र को कुशादा कर दिया। और यही वो साद इब्ने मुआज़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु है जिनके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, लक़द तहर्रक लहुल अर्शु, के साद इब्ने मुआज़ की मौत पर अर्श भी हरकत में आ गया, वह फुतिहत लहु अबवाबुस समा, उसके लिए आसमान के दरवाजे खोल दिए गए, वह शहीदहु सबऊना अल्फ़ मिन अल मलाइका, और उनके नमाज जनाजा में 70,000 फरिश्तों ने शिरकत की, लक़द दुम्मा दुम्मतन थुम्मा फुर्रिजा अन्हु, लेकिन जब हमने उन्हें दफन किया कब्र उन पर तंग हो गई और फिर कब्र उन पर कुशादा हो गई। हाफिज इब्न हजर रहिमहुल्लाह इस हदीस की तौजीह में यह बात बयान फरमाते हैं कि साद इब्न मुआज़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को कब्र का दबाना यह अजाब ना था, यह अजाब ना था। और अजाब कैसे होता? वह सहाबी जिनकी मौत पर अर्श हरकत में आ गया, जिनके लिए आसमान के दरवाजे खोल दिए गए, जिनकी नमाज जनाजा में 70,000 फरिश्तों ने शिरकत की, वो अजाब ना था। इब्ने हजर रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि ऐसा हर शख्स के लिए होने वाला है, यानी हर शख्स को एक मरतबा कब्र दबाएगी चाहे वो कितना ही नेक बंदा क्यों ना हो, फिर उस बंदे के लिए वो कब्र कुशादा हो जाएगी। मोहतरम हाजरीन, तीन चीज़ें ऐसी हैं कि अगर बंदे को उसकी बहुत ज़्यादा मारिफत होगी और अगर वो इस चीज़ के हुकूक अदा करेगा तो यही कब्र है कि उसका मरहला उसके लिए आसान हो जाएगा, कब्र की सख्तियाँ उसके लिए आसान हो जाएगी और कब्र का मरहला उसके लिए आसान हो जाएगा। वो तीन चीज़ें क्या है? पहली चीज़ है रब की मारिफत, अल्लाह तबारक व तआला की मारिफत, अल्लाह के अस्मा हुस्ना, अस्मा हुस्ना की मारिफत, अल्लाह तबारक व तआला के हुकूक की मारिफत, ये हुई पहली चीज़। दूसरी चीज़ नबी की मारिफत कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हम पर हुकूक क्या है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमाबरदारी और इताअत कैसी करनी चाहिए, ये हुई दूसरी चीज़। तीसरी चीज़ दीन की मारिफत, यानी दीन के शरई मसाइल को जानना और उन पर अमल करना,
ये तीन चीज़ें हैं, रब की मारिफत, नबी की मारिफत और दीन की मारिफत। और यही वो तीन बुनियादी उसूल है जिनका जिक्र अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दुआ में किया है कि रज़ीतु बिल्लाहि रब्बा, मैं अल्लाह से राज़ी हो गया रब होने के एतबार से, वह बिल इस्लाम दीना, इस्लाम के दीन होने के एतबार से भी मैं राज़ी हो गया, वह भी मोहम्मद नबिया और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नबी होने के एतबार से मैं राज़ी हो गया। और यही वो तीन चीज़ें हैं जिनका सवाल हमें कब्र में होना है, मन रब्बु का, तेरा रब कौन है, मा दीनु का, तेरा दीन क्या है, मन नबी का, तेरे नबी कौन है। इब्न अबी आसिम रहिमहुल्लाह जो बहुत ही बड़े मुहद्दिस गुजरे हैं, उनकी एक किताब है अस-सुन्नह, जिनकी तखरीज इमाम अल्बानी रहिमहुल्लाह ने ज़िलालुल जन्ना के नाम से की है, जिनमें इमाम अल्बानी रहिमहुल्लाह ने सही और ज़ईफ़ का हुक्म लगाया है। इमाम इब्न आसिम रहिमहुल्लाह की किताब अस-सुन्नह में उन्होंने एक हदीस जिक्र की है, हदीस क्या है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इज़ा दखलल मुमिनु क़ब्रहु, जब मोमिन बंदा कब्र में दाखिल हो जाता है, जब मोमिन बंदे को कब्र में दाखिल कर दिया जाता है, फयातीही मलकान, तो उसके पास दो फरिश्ते आते हैं। और बाज़ रिवायतों में उन दो फरिश्तों के बारे में बयान किया गया, अहदुहुमा मुनकर, एक का नाम मुनकर, दूसरे का नाम नकीर, और उनकी हालत और हैयत भी बयान की गई कि उनके बड़े बड़े दांत होंगे, उनके बड़े बड़े बाल होंगे, उनकी गरजदार आवाज़ होगी और वो कब्र को चीर कर फाड़ कर कब्र में दाखिल होंगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब मोमिन को कब्र में दाखिल कर दिया जाता है, उसके पास दो फरिश्ते आते हैं, फंतहराहु, झटक कर उठाते हैं, नरमी से नहीं उठाते, झटक कर उठाते हैं, डांट डपट कर उठाते हैं, फयकूमु यहुब्बु कमा यहुब्बुन नाइम, तो मुर्दा ऐसे उठता है जैसे कि कोई सोने वाला हड़बड़ा कर उठता है। अगर सोने वाले को अचानक उठाया जाए या डांट डपट कर या झटक कर उठाया जाए तो वो कैसे उठता है, हड़बड़ा जाता है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुर्दा हड़बड़ा कर परेशान होकर उठेगा, फयसअलानी, फिर वो दो फरिश्ते, दोनों फरिश्ते उससे सवाल करेंगे, एक फरिश्ता सवाल करता तो जवाब देता, लेकिन दोनों फरिश्ते एक साथ जवाब एक साथ सवाल करेंगे। सवाल क्या होगा, मर रब्बुका, तेरा रब कौन है, मा दीनुका, तेरा दीन क्या है, मन नबीयुका, तेरे नबी कौन है। अब मोमिन है, ईमान वाला है, मोमिन बंदा जवाब देगा, रब्बी अल्लाह, मेरा रब अल्लाह है, वल इस्लामु दीनी, मेरा दीन इस्लाम है, वो मुहम्मदुन नबी, मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे नबी है। कहा जाएगा कैसे मालूम हुआ, कहेगा मैंने कुरान पढ़ा, किताब पढ़ा और मैंने उस पर तस्दीक की, उस पर ईमान लाया, चुनाचे हुक्म होगा। दोनों फरिश्ते कहेंगे, यकूलानी सदाकता, तूने सच कहा है, खजाली का खुनता, तू दुनिया में भी इसी तरह था, आसमान से निदा आएगी, फयुकाल सदाकता कि मेरे बंदे ने सच कहा है, फअफ्रिशू लहू मिनल जन्नत, मेरे इस बंदे के लिए जन्नत का बिस्तर बिछा दो, वअल्बिसूहु मिनल जन्नत, जन्नत का लिबास पहना दो, वफ्तहू लहू बाबन इलल जन्नत, और जन्नत का दरवाज़ा खोल दो, चुनाचे जन्नत का लिबास पहना दिया जाएगा, जन्नत का फर्श होगा और जन्नत का दरवाज़ा खोल दिया जाएगा, ठंडी ठंडी हवाएं जन्नत से आने लगेगी। फिर फरिश्ते उससे कहेंगे, नम खा नौमतिल अरूस, सो जा जैसे नई नवेली दुल्हन सो जाती है, यहाँ तक कि अल्लाह क़यामत को बर्पा कर दे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रहा मुनाफिक, रहा काफिर, रहा नाफरमान, रहा फासिक फाजिर, फरिश्ते उससे सवाल करेंगे, मन रब्बू का, तेरा रब कौन है, मा दीनू का, तेरा दीन क्या है, मन नबीयू का, तेरे नबी कौन है। हर सवाल के जवाब में फासिक और फाजिर और गुनहगार बंदा जवाब देगा, हा हा ला अदरी, हाय अफसोस मैं नहीं जानता, हा हा ला अदरी, हाय अफसोस मैं नहीं जानता, हा हा ला अदरी, हाय अफसोस मैं नहीं जानता। चुनाचे आसमान से निदा आती है कि इसने झूठ कहा, मेरी आयतें, मेरी तालीमात इसके पास आई थी, नबी की तालीमात इसके पास आई थी, माना नहीं। चुनाचे अल्लाह तबारक व तआला हुक्म देता है, फअफ्रिशूहु मिनन नार, जहन्नम का बिस्तर बिछा दो, वअल्बिसूहु मिनन नार, जहन्नम का लिबास पहना दो, वफ्तहू लहू बाबन मिनन नार, जहन्नम का दरवाज़ा इसके लिए खोल दो। चुनाचे जहन्नम का लिबास पहना दिया जाता है, जहन्नम का फर्श
और जहन्नम का दरवाज़ा खोल दिया जाता है। जहन्नम की गरम गरम हवाएं आने लगती है और वो उसे परेशान करने लगती है। फिर कब्र उस बंदे पर, उस फासिक और फाजिर, मुनाफिक और काफिर पर इस कदर तंग हो जाती है कि दाएं तरफ की पसलियां बाएं तरफ की पसलियों में और बाएं तरफ की पसलियां दाएं तरफ की पसलियों में घुस जाती है। और अल्लाह तबारक व तआला उस शख्स को अजाब देने के लिए एक ऐसे फरिश्ते को मुकर्रर करता है जो कि अमा व असम, हदीस में आया अमा व असम, जो कि अंधा होगा, जो कि बहरा होगा। क्यों? क्योंकि अगर वो उस मुर्दे के अजाब और तकलीफ को देख लेता या सुन लेता तो उसे भी रहम आ जाता, लेकिन अल्लाह ने कौन सा फरिश्ता मुकर्रर किया अजाब देने के लिए? अमा व असम, अंधा होगा, बहरा होगा। और यही नहीं, उसके पास एक लोहे का बड़ा सा हथौड़ा होगा। हदीस में आता है कि वो उस लोहे के हथौड़े से उस मुनाफिक को या उस काफिर को, उस फासिक को दे मारेगा। फयसीरु थुराबन, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तो वो जर्रा बराबर हो जाएगा, वो तिनका हो जाएगा। फिर अल्लाह ताला रूह डालेगा, फिर उसे जिंदा किया जाएगा। फयसीरु थुराबन, तो फिर वो जर्रा जर्रा रेजा रेजा हो जाएगा। फयसीरु थुराबन, फिर वो रेजा रेजा हो जाएगा। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया यस्माउहा, वो इतना चीखेगा, इतना चिल्लाएगा, लेकिन उसकी आवाज़ को सुनने वाला कोई नहीं होगा। इंसान और जिन्नात के अलावा दूसरी तमाम महलूकात उसकी चीखो पुकार को सुन रही होगी। ये है कब्र के सवालात। ये तो अल्लाह का फजल हुआ, अल्लाह का करम हुआ कि अल्लाह ने अपने अजाब को, कब्र के अजाब को हमसे मख्फी रखा, छुपा कर रखा, वरना हमारा जीना दूभर हो जाता। ना हम खाते, ना पीते, ना बीवी बच्चों के साथ रह पाते। ये तो अल्लाह का फजल है कि अल्लाह ने उसके अजाब को, कब्र के अजाब को, कब्र के फितने को, कब्र की चीखो पुकार को हमसे मख्फी रखा, छुपा कर रखा, सुनाई नहीं देती हमें वो चीज़ें। लेकिन जानवरों को वो चीज़ सुनाई देती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुजर एक मरतबा एक ऐसी जगह से हुआ जहाँ पर, जिस खच्चर पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे हुए थे, वो खच्चर अचानक से भिदकने लगा, लड़खड़ाने लगा। करीब था कि खच्चर खुद भी गिर जाता और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी गिरा देता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौरन उस खच्चर से उतर गए और देखा कि उस जगह पर 5 या 6 कब्रें मौजूद हैं। पूछा, ये किसकी कब्रें? एक सहाबी ने जवाब दिया, ये इस्लाम से पहले जो लोग थे उनकी कब्रें हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मता मातू, ये लोग कब मरे हैं? अब सहाबा इकराम ने अर्ज़ किया कि ये इस्लाम से पहले मरे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इन कब्र वालों को अजाब हो रहा है, अगर मैं इस खच्चर से ना उतरता तो खच्चर खुद भी गिर जाता और मुझे भी गिरा देता। तो पता ये चला कि इंसान और जिन्नात के अलावा कब्र की चीखो पुकार और कब्र के अजाब को जानवर जो है सुना करते हैं, इंसान और जिन्नात के अलावा। महतरम हाजरीन, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहादीस में चंद ऐसी चीज़ों की तरफ इशारा किया है जो कि अजाब कब्र का बाइस बनते हैं या जिनकी वजह से अजाब कब्र होता है, जिनमें से बिलउमूम अगर हम देखेंगे तो बिलउमूम कुफ्र है, अल्लाह के साथ कुफ्र करना, अल्लाह का इनकार करना है, शिर्क है, अल्लाह के साथ शरीक ठहराना है, निफाक है, मुनाफिकत इख्तियार करना है, और इसी तरह हर गुनाह कब्र के अजाब का बाइस बन सकता है। लेकिन बिलखसूस अहादीस में ख़ास तौर पे चंद चीज़ें आई है कि जिनकी वजह से बंदे को कब्र में अजाब होता है, कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात बयान की है। जिना, जिना, जिना एक ऐसी चीज़ है कि जिसकी वजह से कब्र में अजाब होता है। सूदखोरी, सूदखोरी एक ऐसी चीज़ है जिसकी वजह से कब्र का अजाब होता है। लंबी लंबी फेंकना और झूठी बातें फैलाना, ये भी एक ऐसा सबब है जो कब्र के अजाब का बाइस बन सकता है। पेशाब के कतरों से एहतियात ना करना, ये भी एक ऐसा सबब है जो कब्र के अजाब का बाइस बनता है। चुगलखोरी करना, इधर की बात उधर लगाना, उधर की बात इधर लगाना, ताकि फसाद बरपा हो, लड़ाई झगड़ा पैदा हो, ये भी कब्र के अजाब में से, कब्र के अजाब का सबब बन सकता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुजर एक मरतबा 2 कब्रों से हुआ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्नहुमा लयुअद्दबान, इन 2 कब्र वालों को अजाब हो रहा है, कब्र में अजाब हो रहा है। वमा युअद्दबान फी कबीरिन,
और उनके वहम व ख्याल के मुताबिक कोई बड़ा गुना नहीं था। व इन्नहु लखबीर, लेकिन हकीकत में वो बहुत बड़ा गुना था। अम्मा अहदुहुमा फकाना यमशी बिन नमीमा, उनमें का एक चुगलखोरी किया फिरता था। व अम्मल आखर ला यस्तंज़िहु मिन बौलिही, और उनमें का दूसरा अपने पेशाब के कतरों से एहतियात नहीं बरतता था। तो ये दो सबब भी ऐसे हैं, पेशाब के कतरों से एहतियात ना करना, चुगलखोरी करना, ये दो सबब ऐसे हैं जो कब्र के अज़ाब का बाइस बनते हैं। अब इसी तरह अहादीस में इन बातों की तरफ भी इशारा किया गया है कि वो कौन सी चीज़ें हैं जिनकी वजह से एक इंसान कब्र के अज़ाब से बच सकता है। बिलउमूम ईमान है, अल्लाह तबारक व तआला का तक़वा है, अमल सालेह है। गर्ज ये है कि हर नेकी इंसान को कब्र के अज़ाब से बचा सकती है। और ख़ास तौर से जो अहादीस में आया है वो ये है कि जब जिहाद कायम हो, इस्लामी मुल्क की सरहद पर निगरानी करने वाला कब्र के अज़ाब से महफूज रहेगा। और इसी तरह सूरह मुल्क की कसरत से तिलावत करने वाला, तबारकल्लज़ी, सूरह मुल्क की कसरत से तिलावत करने वाला कब्र के अज़ाब से महफूज रहेगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सूरतुन सलासून आया शफअत लिरजुल गुफिर लहू, के एक कुरान में ऐसी सूरत है जिसकी 30 आयतें हैं और उसने अपने पढ़ने वाले के लिए, एक आदमी के लिए सिफारिश की और अल्लाह ने उसकी सिफारिश की वजह से उस आदमी को बख्श दिया, माफ़ कर दिया। वो कौन सी सूरत है? वो सूरह मुल्क है। और दूसरी रिवायत में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हियल मानिया हियल मुंजिया, कि सूरह मुल्क कब्र के अज़ाब से बचाने वाली सूरत है, और कब्र के अज़ाब से बचाने वाली और रोकने वाली अगर कोई सूरत है तो वो सूरह मुल्क है। इसीलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात में सोने से पहले सूरह मुल्क की तिलावत किया करते थे। मोहतरम हाज़रीन, ज़रूरत इस बात की है कि हम आमाल सालिहा कर लें, क्योंकि कब्र एक ऐसी चीज़ है जहाँ पर ना तो बीवी काम आने वाली है, ना तो शोहर काम आने वाला है, ना तो बेटा, ना तो बाप, ना तो रिश्तेदार, ना ही दोस्त अहबाब, कोई काम आने वाला नहीं। अगर कोई मुखलिस और वफादार साथी हो सकता है तो वो हमारा अमल है, लेकिन आज हमने वफादार साथी को ठुकरा दिया और बेवफाओं को इख्तियार कर लिया। दुनिया बेवफा है लेकिन हमने उसको इख्तियार कर लिया। माल और दौलत बेवफा है लेकिन हमने उसको इख्तियार कर लिया। हमारा वफादार साथी, हमारा मुखलिस साथी अगर कोई है तो वह हमारा अमल है। हमें अमल करने की ज़रूरत है, नमाज़ें कायम करने की ज़रूरत है, ज़कात अदा करने की ज़रूरत है, सदका व खैरात करने की ज़रूरत है, क्योंकि यही वो चीज़ें हैं जो कब्र में हमारे काम आने वाली हैं। और कब्र में नमाजियों की तो एक अलग शान होगी, कब्र में नमाजियों की एक अलग शान होगी जब फरिश्ते उस बंदे से सवाल करेंगे, मा कुंत तक़ूल फ़ी हाज़ा अर्रजुल अल्लज़ी बुअथ फ़ीकुम, कि तुम उस आदमी के बारे में क्या कहते हो जो तुम्हारी तरफ मबऊस किया गया। बंदा कहेगा, दाउनी उसल्ली, छोड़ो पहले मुझे नमाज पढ़ने दो। फरिश्ते कहेंगे, अखबिरना मा नसअलुकान, पहले जवाब दे दे जिसका हम तुझसे सवाल कर रहे हैं, बाद में नमाज पढ़ लेना। बंदा कहेगा, दाउनी उसल्ली, तो नमाज नहीं पढ़ता, उसका क्या हाल होगा? यही वो नमाज है जो मुर्दे की उसके सर की तरफ से हिफाजत करेगी। हदीस में आता है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि नमाज इंसान के सर की तरफ से उसकी कब्र में हिफाजत करेगी। जब फरिश्ते आएंगे तो नमाज खड़ी हो जाएगी और कहेगी, माँ अकीबली मदखल, यहाँ से दाखिल नहीं होना। जब फरिश्ते दाएं तरफ जाएंगे, रोज़ा खड़ा हो जाएगा, रोज़ा कहेगा, माकिबली मदखल, यहाँ से भी दाखिल नहीं होना। बाएं तरफ जाएंगे, ज़कात खड़ी हो जाएगी, माकिबली मदखल, यहाँ से भी दाखिल नहीं होना। पैरों की तरफ जाएंगे, पैरों की तरफ सदका व खैरात, लोगों के साथ जो एहसान हमने किया वो खड़ा हो जाएगा और कहेगा, माकिबली मदखल, यहाँ से भी दाखिल नहीं होना। तो गोया के इंसान पूरा का पूरा महफूज, उसका सर भी महफूज, बाएं तरफ की जानिब भी महफूज, हर चीज़ महफूज। लेकिन जो नमाज नहीं पढ़ता तो वो अपना सर घुटवा देगा और वो महफूज कहाँ से रहेगा? इसीलिए अमल एक ऐसी चीज़ है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि यतबउल मय्यित सलासतुन अहलुहु व मालुहु व अमलुहु, के मय्यित के पीछे तीन चीज़ें जाती हैं, उसके घर वाले, उसका माल और उसका अमल।
फयर्जी उसनान, दो चीज़ें वापस आ जाती है उसके घर वाले और उसका माल यानी नौकर चाकर की शक्ल में। वयबका अमलु, लेकिन उसका अमल बाकी रह जाता है। और एक हदीस में आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इदा मातल इंसानु इन्कता अन्हु अमलु, जब इंसान मर जाता है आमाल का सिलसिला ख़त्म हो जाता है। आमाल का सिलसिला ख़त्म हो जाता है सिवाय तीन चीज़ों के। तीन चीज़ें ऐसी हैं जो मरने के बाद भी काम आने वाली है। सदक़तुन जारिया, ऐसा सदक़ा जो इंसान ने दुनिया में किया होगा, किसी मस्जिद की तामीर में दे दिया होगा पैसा, या किसी कुएं के लिए दे दिया होगा, या किसी ऐसी चीज़ के लिए कि लोग उससे मुस्तफ़ीद हो रहे होंगे, तो मरने के बाद भी उसे उसका सवाब मिलता रहेगा। पहली चीज़ सदक़ा जारिया। दूसरी चीज़ और इल्म युनतफा बिही, ऐसा इल्म जिससे लोग फ़ायदा उठा रहे हो, यानी उसने दुनिया में किसी को सिखा दिया, कुरान सिखा दिया, नमाज सिखा दिया, ज़कात का तरीक़ा सिखा दिया, और वो शख्स अगर उसके मरने के बाद अमल करता रहेगा, दूसरों तक पहुंचाता रहेगा, तो उस मरने वाले को भी उसका सवाब मिलता रहेगा। और तीसरी चीज़ वलदिन सालेह यदउ लहू, कि ऐसा शख्स कि उसने अपनी औलाद की तरबियत अच्छे तरीके से की और वो बच्चा उसके मरने के बाद दुआएं करता हो। नेक औलाद, नेक औलाद का दुआ करना ये भी बाप के लिए जो है काम आने वाला है। लेकिन आज हमारी औलाद का ये हाल है कि हम तवक्को भी नहीं कर सकते कि हमारे मरने के बाद हमारी औलाद हमारे लिए दुआएं करेगी, हमारे मरने के बाद हमारी औलादें हमारे लिए दुआएं मगफिरत करेगी, क्योंकि हमारी औलाद के पास वक्त नहीं। हमारी औलाद मशगूल है बेकार के कामों में, फजूल के कामों में। तो ज़रूरत इस बात की है कि हम खुद ऐसे आमाल कर लें जिनकी वजह से अल्लाह तबारक व तआला हम पर अपने फजल से, अपने करम से हमें जन्नत का मुस्तहिक बना दे। सूरह हश्र की आयत है, अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह, ए ईमान वालों अल्लाह से डरो, वल तंज़ुर नफ्सुम मा क़द्दमत लिग़द, तुम में से हर कोई देख ले कि आने वाले कल के लिए तुमने क्या तैयारी कर रखी है। आने वाले कल के लिए, कब्र के लिए, हश्र के लिए, नश्र के लिए, हिसाब व किताब के लिए, जन्नत के लिए तुमने क्या तैयारी कर रखी है, कौन से आमाल तुमने कर रखे हैं। ज़रूरत इस बात की है कि हम अल्लाह की तरफ रुजू करें। फ़फ़िर्रू इलल्लाह, अल्लाह की तरफ दौड़ पड़ो। वसारिऊ इला मग़फ़िरतिन मिन रब्बिकुम, अल्लाह की मग़फ़िरत की तरफ दौड़ पड़ो। तौबा करो इखलास नीयत से, हुस्न नीयत से तौबा करो। इन्नल्लाहा यग़फ़िरुज़्ज़ुनूबा जमीअ, अल्लाह ताला तो तौबा को कबूल करने के लिए है, अल्लाह ताला गुनाहों को माफ़ करने वाला है। अल्लाह ताला फरमाता है कि जब मेरे बंदे तुमसे सवाल करें ऐ नबी, तो आप कह दीजिए कि मैं बंदों से करीब हूँ, मैं बंदों की सुनता हूँ जब वो मुझे पुकारते हैं, और मैं बंदों के करीब हूँ। अल्लाह तबारक व तआला गुनाहों को बख्शने वाला है। हमें चाहिए कि हम तौबा करें, अल्लाह तबारक व तआला की तरफ रुजू करें, अल्लाह तबारक व तआला से तौबा करें, क्योंकि पता नहीं कि कब हमारी मौत वाकई हो जाएगी, क्योंकि मौत का तो कोई भरोसा नहीं है, मौत का कोई भरोसा नहीं है, और ये भी मालूम नहीं है कि तौबा के दरवाज़े कब बंद हो जाए। अभी तौबा के दरवाज़े खुले हुए हैं, अल्लाह से तौबा कर लो, कितने ही गुनाह क्यों ना हो, अल्लाह तबारक व तआला तमाम गुनाहों को माफ़ करने वाला है। शर्त ये कि इखलास नीयत से तौबा करें, कभी ना करने का अज़्म और इरादा करें, और अपने साबिक गुनाहों पर निदामत और शर्मिंदगी जाहिर करें, फिर देखिए अल्लाह तबारक व तआला हमारे गुनाहों को बख्श देगा। आखिर में अल्लाह से दुआ है, अल्लाह तबारक व तआला हमें कब्र के अज़ाब से, कब्र की वहशत से, कब्र की दहशत से महफूज़ फरमाए। ऐ अल्लाह हम तमाम को नेक आमाल करने की तौफीक अदा फरमा। ऐ अल्लाह हम तमाम को बेहयाई और बुराई से महफूज़ फरमा। ऐ अल्लाह हम तमाम को जन्नतुल फिरदौस में दाखिला नसीब फरमा। ऐ अल्लाह हम तमाम को जहन्नम के अज़ाब से, कब्र के अज़ाब से महफूज़ फरमा। ऐ अल्लाह हम में जो बीमार है उनको शिफाए कामिला आजिला नसीब फरमा। ऐ अल्लाह जो लोग परेशान हाल हैं उनकी परेशानियों को दूर फरमा। आमीन व आखिर दुआना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।